I find it was more a discussion on the political angles of price rise rather than actually data-driven concerns about price. इसीलिए मेरा जवाब भी थोड़ा पॉलिटिकली मैं देने का कोशिश कर रही हूँ सर. इसीलिए किसी मेंबर को ठेस पहुँचाने के लिए नहीं, एट द सेम टाइम जवाब सुन करके ये क्या है राजनीतिक भाषण दे रही हो. राजनीतिक भाषण सुनना ही पड़ेगा. ठीक है जी, आपने शुरू कर दिया है राजनीतिक भाषण. आपने बोले राजनीतिक भाषण नहीं किया पूरा. आपने बोले, आपने बोले स्टार्ट आपने किया. सो इस बीच में ऐसे इंटरप्शन आना भी मुझे कुछ दिक्कत नहीं है सर. मैं बिल्कुल आपके अनुमति से आगे बढ़ती हूँ. आप को तो अच्छा नहीं लगेगा लेकिन मैं सदन में वैधान नहीं पैदा होने दूंगा. हाँ सर, आप है इसीलिए मैं उसके ऊपर चिंता नहीं करूंगा. आप उनको परमिशन मत दो कि वो वैधान पैदा करें. सर लेट अस प्लीज बी इन दिस हाउस looking at India today compared to what is happening in the rest of the world. Just two or three highlights will tell you where India is compared to the rest of the world and why should we have to compare with the rest of the world. Because whether it was in 2008 or usse pehle, we have never seen a calamity of this kind, a pandemic of this kind, and coming out of the pandemic, even as all of us were trying to make sure that people in our constituencies, people in our states, people in our area are given that extra help, each at our own level. I recognize that everybody, members of parliament and also state governments, have all played their role. Otherwise, India today will not be where it is compared to the rest of the world. So I fully credit the people of India for this kind of a, even against adversity, that we are able to stand up and be recognized as the fastest growing economy. And this is not my assessment. Repeatedly, in the last 2 years, both World Bank, IMF, and many other agencies are periodically giving an estimate of what the global trade is going to be like, what the growth of the global GDP is going to be like, and also recasting their assessment about what the world's growth is going to be and by country what the assessment is going to be. And each time when they have reviewed, when they've downgraded the global growth, when they have reassessed saying, no, it is not as we thought 6 months ago, it is worse, it is getting worse. In each of these times, India also has been reduced in terms of the growth it is expected to achieve. But even after that, we remain as the fastest growing. If it was with 8.2%, now it may be 7.4%. But even as the entire globe's growth is being reviewed, reassessed, re-estimated, each time we remain at the highest. So it is important for us to, first of all, as Indians, appreciate that our people have gone through this pandemic, Delta wave, Omicron wave, and after that, the way in which global value chains have hit us. But in spite of that, because of the various steps taken by the government and also by the Reserve Bank of India, we are remaining much better than most countries. I think we... No, Mani Suresh. Dekhiye, Mani Suresh. Ek minute, Mani Mantri ji. So, sir. Ek minute, Raja. माननीय सदस्यगण, आप सब ने अपनी बात रखी, मंत्री जी ने आपकी बात को ध्यानपूर्वक सुना, कोई बीच में इंटरप्ट नहीं किया. मेरा आपसे आग्रह है
आप भी उनके जवाब को पूरा सुने। सबको बता दिया माननीय मंत्री जी। सो ग्लोबली व्हेन द सिचुएशन इज रियली लाइक दिस एंड एवरी एजेंसी आफ्टर एजेंसी इज असेसिंग द सिचुएशन बाय कंट्री एंड repeatedly in their assessment India has remained the highest. I think this house, irrespective of the party differences, will have to feel proud for this country and its people. They have struggled. State governments have helped. And it is exactly this, sir. It is exactly this which I'm trying to address. It is not that the country doesn't have problems. We have to work together to do it, and we are trying to do it. But even as we are trying to do it, and even as the global agencies are saying, this country is suffering like that, that country is suffering with these problems, a third country is suffering with something else, and India is like this. It's a moment that all of us will have to be true to ourselves rather than, excuse me, ma'am, do you have a problem if I speak? There's nothing about warring here. I'm sorry, I take objection to that, honorable speaker, sir. Why are you getting so excited, madam? Because you are there in front of me, sir. You are there in front of me. Before I complete one sentence, oh, thank you very much. The person who's mercurial in this house tells me not to be excited. I take your point. Mercurial. So, sir, it's important for us to, I mean, for all the members, sir, through you, I would like to say, I'm quite convinced of every input given, and I think it's my duty to respond. But even before hearing me, if there's mockery, I will take it definitely seriously to reply those who like to mock rather than hear. So I would seek your indulgence on that. Sir. Sir, this is why I want to say this to you. When there can be interruptions which are serious, and when there are mocking tone coming from there, I reserve my right as a member of this house to reply to those. And if that is treated as dumpy, what should be the first one which comes? Treated as mocking or dumpy? Oh, thank you. Otherwise, I wouldn't be all right in that house or this house. Dada, you're always very keen on coming up with things which are not so relevant for the conversation. एक मिनट, मैं सभी माननीय सदस्यों से फिर आग्रह करूंगा कि आप बैठे बैठे टिप्पणी न करें और माननीय मंत्री जी इनकी बैठी टिप्पणी को आप सुने नहीं क्योंकि कोई रिकॉर्ड में नहीं जा रहा है और ये मैं अपेक्षा करूंगा बैठे बैठे कोई टिप्पणी न करें नहीं तो मुझे नाम से पुकारना पड़ेगा। I'm not a member of this house, but with your permission, I'm here because I have to reply, sir. Kyun? So the senior member, Saugata Roy, should probably take that into his, you know, system. Oh, dear. Thank you. Thank you. Please recall your glorious days when you were trying to talk to me about onions, na? Recall those days, because you always had that approach to women in the house. Sir. आप बोलिए ना, आप बेटे बेटे टिप्पणी मत सुनिए। आप कोई सर,
Sir, the GDP of the US fell 0.9% in the second quarter, following a 1.6 decline in the first quarter, marking a start of what they call themselves an unofficial recession. There were some members who were saying, even Adhirji mentioned, are we going into a stagflation? And will the finance minister please reply? I will first of all start with the last speaker, but the leader of the opposition here. There is no question of India getting into recession or stagflation. Adhirji, you please be assured there is no question of us getting into either a stagflation or, like the US, they may say technical recession, whatever. Please, Mani Suresh, no. Sir, it is not just me, sir. No. A Bloomberg survey, which was done by economists, sir, has said that zero probability of India slipping into recession. So it's not just me saying. There is zero probability of India slipping into recession, even though there are several major economies who are in substantial risky position of getting into recession. So again, because we are comparing, I start with comparing things which are happening globally and also position myself in telling about India. Bank and bank's health are equally important for looking at the economy and its situation at any point in time. Compare globally. 4,000 banks in China are reportedly on the verge of going bankrupt. I want that to be taken cognizance of by the honorable members. In India, the gross non-performing assets, the NPAs, of scheduled commercial banks has hit a six-year low of 5.9% in FY22. So China, 4,000 odd banks are on the verge of going bankrupt, and our NPAs are improving. Sir, again on government debt. Government debt is one of the important criteria with which you measure the economy. The debt-to-GDP ratio of many countries are in triple digits. And that includes Japan, Greece, Italy, Bhutan, Singapore, US, Portugal, Spain, France, Sri Lanka, and Canada. Whereas the central government's very consciously has controlled its debt, and it is at 56.29% of the GDP at the end of 21-22, compared to 59.9% pegged in the revised estimates for that year. So even from the revised estimates, we have brought it further down. So even when comparing the general government debt, which means the center and the states, India is in a far better position than its peers. According to the IMF data, it's not me saying it, with a general debt to GDP ratio of 86.9, which includes both center and states. So I just want to draw the attention of members. So globally, if the situation is pandemic, Russia waves, second wave, third wave, and the Ukraine conflict and the disruption in the supply chain, if globally each country is in this situation, India's position, I've just given you some few comparisons. Today, sir, this morning, we have announced the GST collection for the entire month of July. July 22, we have garnered the second highest level ever since the introduction of the GST, which is 1.49 lakh crores. Second highest. And compared to the last year, this is one of the highest amount. This year in April, you may be aware, I'd like to gently remind, in April 2022,
it was 1.67 lakh crores, which was the highest reached. Now we've got in July 22, the second largest, which is 1.49. This is the fifth consecutive month that collections have been above 1.4 lakh crores. GST collections have been above 1.4 lakh crores consecutively for five full months. So the Manufacturing Purchasing Managers Index, which has also come out only in the morning, I think, and it is at 8 months highest number of 56.4 for July. So the trend for output and new orders are strengthening, so the economy is really getting even more robust. The PMI rose from 53.9 in June. I said it is 56.4 in July, well above the 50 level, which is what shows it separates that there is no addition if it is below 50, but it has remained at 50 level, separating growth from contraction for a 13th month in a sequence. So India's eight infrastructure sector, all of them grew in double digits for the second consecutive month in June. Data released on for the month of June showed the core sector grew at 12.7% in June year on year. So strictly speaking, sir, Indian economy in every one of these aspects is showing very positive signs. I remind myself about the line Honorable Member Supriya Sule said, you know, it's enough, you can't be going on talking about earlier days. Now you've had enough number of time. She compared also very untypically to a married woman who enters the house. She gets to be a part of that house and you don't anymore say we are new, whereas what has been there and all that. But in these kind of situations, sir, where constantly questions are based not so much on facts, I'm not talking about Supriya ji alone, but in general, when facts will have to be reminded, because the way in which questions are being asked as though it didn't exist earlier. Even now, the leader of opposition said, please accept that inflation existed before the pandemic also. Inflation exists, sir. At what level is the question? So conceding to that point, I have no difficulty. Inflation exists. But at what level? And that is why, if you will pardon me, Honorable Member, I would like to go back to recalling. Let's not forget, for a small taper tantrum, I'm saying small today, of the Fed of 2008, the problem continued till 13, that the Indian economy became a fragile five country. But what are we today in? Pandemic, second wave, Omicron, India, Russia, Ukraine. Supply chain, even today, largest supply, component suppliers around in China, still under lockdown in several areas. In spite of that, we have held the inflation well within 7 or even below. And that has got to be recognized. Oh, yes. Sure, I will speak. So, just gently, some bullets will have to be remembered. Hame yaad karna avashyak hai. Kyunki bar bar 8 saal pehle ka UPA ka kyun baat kar rahe hain? Haan, baat karne ka avashyakta nahi hai. Hum bol sakte hain, hum kya kar rahe hain, kitna acha kar rahe hain. Shayad aur behtar kar bhi sakte hain. Magar, hum kyun bar bar usko jikar karna chahiye? Kyunki uska intensity kya hai? एक ही था पैंडेमिक, पैंडेमिक भी नहीं है, वो एक फेड का प्रॉब्लम था, यूएस रेट बढ़ा दिया, उनका लिक्विडिटी कंप्रेस करने के लिए कोशिश किया, वो सिर्फ एक प्रॉब्लम था, उसके असर इतना पड़ा कि भारत देश फ्रजाइल फाइव देश में एक हो गया था 2013 में. मगर अब तो हम झेल रहे हैं पैंडेमिक, सेकेंड वेव, ओमिक्रॉन, चाइना में जगह जगह पर लॉकडाउन, और आज भी ग्लोबल ट्रेड
नॉर्मलसी तक नहीं पहुंचा, फिर भी हम मैनेज कर रहे हैं हमारी इन्फ्लेशन को 7 और 7 के नीचे रखने के लिए। इसीलिए मैं उदाहरण कोट करना चाह रही हूं सर, रिटेल इन्फ्लेशन वॉज मोर देन 9%, अभी 7% है, 7 से कम होने के ही प्रयत्न हर बार हुआ है, 2 बार उसका अच्छा नतीजा भी पहुंच गया, मगर 9% से ज्यादा 28 मंथ्स को आप एक इकट्ठा करके देखेंगे, उसमें 22 मंथ्स में 9% से ज्यादा था, यूपीए के कार्यकाल में 9% से ज्यादा। अभी जब हम 7 में हैं और 7 से नीचे कम करने के लिए कोशिश कर रहे हैं, फिर भी हमें बोला गया इन्फ्लेशन, आप क्या कर रहे हो इन्फ्लेशन, 22 मंथ्स को आपने 9% से ज्यादा रखा इन्फ्लेशन, वो याद करिए ना प्लीज एक बार। फिर इन्फ्लेशन उसी समय में डबल डिजिट्स में गया, 10% से ज्यादा में गया, नौ बार यूपीए सरकार के समय 9 बार डबल डिजिट में था इन्फ्लेशन। वो भी याद करना चाहिए जब हमें मांग रहे हैं कि 7% से कम होने क्यों नहीं हो रहे, करो, करेंगे, बिल्कुल करेंगे, मोदी जी ध्यान रख रहे हैं उन सब के ऊपर, जरूर करेंगे, मगर आप 22 मंथ्स में दानिश जी आप उठकर सही प्रश्न पूछे। ओ ठीक है सर, उनका नाम अगर दोबारा उठेंगे तो नाम ठीक है सर, डिलीट कर दो सर। सो इसीलिए हमें चुना, इसीलिए मोदी जी को वोट मिला, और इसीलिए कि वोट भी मिला, स्टेबल गवर्नमेंट भी मिला, 7% से नीचे ही रख रहे हैं हम इन्फ्लेशन को, जो जनता के एक्सपेक्टेशन था उसके अनुसार वोट दिया है, उसके अनुसार ही हमारा डिलीवरी भी हो रही है। सो याद रखना चाहिए सर, इतना तेज आकर के नहीं नहीं क्या चल रही है, 7% 22 मंथ्स 9% से ज्यादा 9 बार डबल डिजिट इन्फ्लेशन, ये करने वाले सरकार थोड़ा सोच समझ करके हमारे ऊपर आरोप डालना चाहिए, ठीक है। सो इससे ज्यादा मैं इन्फ्लेशन के ऊपर और बोल सकती हूँ सर, मगर समय भी हो रहा, आगे बढ़ती हूँ। अरे 7 से कम हो रही है जी, बिल्कुल बिल्कुल, माननीय स्पीकर सर, मैं दोबारा, क्योंकि हमारे लीडर ऑफ ऑपोजिशन आदिर जी एक हाँ ठीक है पार्टी कांग्रेस पार्टी के लीडर ठीक है, एक इकोनॉमिस्ट का नाम लेकर के बोले कि देखो इन्होंने ऐसे आपके खिलाफ बात किए। सर इनको आदत है एक आध इकोनॉमिस्ट का ही नाम लेंगे, बाकी दुनिया में इकोनॉमिस्ट का नाम नहीं लेंगे, हाँ उनके उनके आदत है, और ये भी है कि उन्हीं इकोनॉमिस्ट के बारे में उनका टिप्पणी के बारे में ही जिक्र करते रहेंगे, जैसे अभी एक इकोनॉमिस्ट का नाम लिए, मगर कौशिक बासु जी के नाम लिए, और हाँ रघुराम राजन भी है, क्योंकि वो उन्होंने बोल दिया, मैंने सोचा एक बार रघुराम राजन जी का बयान एक बार ध्यान दिलाएंगे, हाँ वो भी सही बात है, खुद खुद अधीर रंजन जी इकोनॉमिस्ट है, बहुत बड़ा इकोनॉमिस्ट है। सर शनिवार के दिन रघुराम राजन जी ये बात बोले कि आरबीआई ने अच्छा काम कर लिया, आरबीआई हैज डन अ गुड जॉब इन इंक्रीसिंग द फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व इन इंडिया, इंसुलेटिंग इंडिया फ्रॉम प्रॉब्लम्स बीइंग फेस्ड बाय नेबरिंग कंट्रीज सच एज पाकिस्तान एंड श्रीलंका। सो पाकिस्तान श्रीलंका का जो प्रॉब्लम्स है
वो प्रॉब्लम हमें नहीं होने देना चाहिए, ऐसे करके आरबीआई ने अच्छा काम किया है, ये उनका टिप्पणी। और ये भी है, डिफरेंशिएटिंग इंडिया फ्रॉम इट्स वल्नरेबल नेबर्स, श्री रघुराम राजन फर्दर एडेड दैट न्यू दिल्ली इज लेस इंडेक्टेड, कॉलिंग इट अ गुड साइन। मैंने अभी डेट टू जीडीपी फिगर्स पढ़ा, नंबर्स भी पढ़ा आपके सामने, उसका रघुराम राजन जी भी जिक्र कर रहे हैं, जो दिल्ली न्यू दिल्ली के सरकार डेट को कम रखना अच्छा काम किए हैं। और भी किए माननीय, प्लीज एक मिनट, एक मिनट मंत्री जी, एक मिनट माननीय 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 सदस्य, एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट माननीय सदस्य, आप वरिष्ठ माननीय सदस्य हैं, आप हर सेकंड में उठना ये उचित नहीं है, ये तरीका ठीक नहीं है आपका, बिल्कुल नो नो, गलत गलत तरीका आपका है। आप माननीय मंत्री जी, सर रघुराम राजन ने ये भी कहा है, वी हैव सफिशिएंट फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स, आरबीआई हैज डन अ गुड जॉब इन इंक्रीसिंग द रिजर्व्स, वी आर नॉट हैविंग प्रॉब्लम्स लाइक श्रीलंका एंड पाकिस्तान, आवर फॉरेन डेट्स आर आल्सो लेस। इतना स्पष्ट बोले, नो प्लीज, तरीका ठीक नहीं है बिल्कुल। आप मंत्री जी उनकी बात पर मत कहिए, आप मैं ठीक है सर, देख रहा हूं सब चीज ठीक है। और इन्फ्लेशन के ऊपर बहुत चिंता कर रहे हैं आधीर रंजन जी, रघुराम राजन दोबारा इस विषय में क्या बोले, एट प्रेजेंट देयर इज इन्फ्लेशन ऑल ओवर द वर्ल्ड, आरबीआई इज इंक्रीजिंग इंटरेस्ट रेट्स विच विल हेल्प इन रिड्यूसिंग इन्फ्लेशन, most inflation is in food and fuel, as we can see food inflation is coming down in the world and will decrease in india also। sir ye rbi ke taraf ke assessment raghuram rajan ji ne bola, aur usse ye bhi samajh mein aa rahi hai ki indian economy kahan hai aur inflation bhi bharat desh mein kam hi ho rahi hai, magar but of course he did not say about measures we have taken from the government, from the ministry of finance, to reduce the cost of imports on say like edible oil, masoor dal and so on, main usko zikr karna cha rahi hu sir, central government has reduced customs duty on crude palm oil from 35.75, Adhir ji suniye, 35.75% to first 8.25 and now to 5.5% only, so drastically bringing down the duty and making it possible to bring edible oil, in this case palm oil, so that common people and their edible prices oil prices can come down. On sunflower and soya bean oil, both of which largely come from Ukraine and Russia, we have also sourced it from other countries, the customs duty has been reduced drastically from 38.5% to 5.5%. we have taken out the customs duty so that kam dar par edible oil bharat desh mein pahunche, janta ko saste mein edible oil mile। second sir, TRQs मतलब rates और tariff rate and quota restrictions आमतौर पर होता है, nearly for 20 lakh metric ton of sunflower and soya bean oil TRQ has been made nil, आप जितने चाहे import करो, duty बिल्कुल zero में import करो, जिससे सस्ते में soya bean oil भी आएगा, sunflower oil भी आएगा। so steps क्या आपने उठाया prices कम करने के लिए, एक एक करके मैं बोल रही हूं। नेक्स्ट, द प्राइसेस ऑफ एडिबल ऑयल हैव करेक्टेड शार्पली इन जून कंपेयर्ड टू मई
with maximum decline of 18.1% coming in palm oil prices. The other categories are sunflower oil, soya bean, groundnut, mustard, and vanaspati have also seen correction in the range of 1.7%, 1% to 7% in the last 1 month. Sir, सर मुझे दुख लग रहा है बाहर जाकर के प्राइस राइज के ऊपर सरकार भाग रही है, डिबेट नहीं कर रही है, कहने वाले कांग्रेस आज जवाब सुनने के लिए तैयार नहीं है, बाहर वो भाग रहे हैं बाहर, जवाब सुनने का क्षमता तक नहीं है उनको। यही लोग, यही लोग पिछले एक सप्ताह से करो बहस, माननीय मंत्री जी, व्हाट अ वाइडर, दे कैन गो आउट, आई शुड से सर, कस्टम्स ड्यूटी on masoor has been reduced. माननीय सर प्लीज बैठिए, प्लीज बैठिए सर, बैठिए मैडम, प्लीज बैठिए। माननीय मंत्री जी, सर पिछले पूरे सप्ताह सर पिछले एक सप्ताह और उससे पहले से भी प्राइस राइज के ऊपर चर्चा मांगने वाले कांग्रेस और हमारे पार्लियामेंट्री अफेयर्स मिनिस्टर बार बार बोल रहे थे कि जब तक मेरा हालत कोविड से वापस आऊंगी तब तक प्लीज सह जाइए, फिर करेंगे, आपके अनुमति से आज हो रही है और उसके लिए मेरा शुभकामनाएं देने वाले अधीर रंजन जी, प्लीज आप स्वस्थ रहो वगैरह, वो जवाब सुनने को तैयार नहीं है, निकल गए पूरे कांग्रेस निकल गए सर। सो एक विषय अंदर और बाहर जाकर के दूसरे, जब चर्चा हो रही है वो नहीं रहते इधर और बाहर जाकर सरकार बाग रही है, सुनने वाले नहीं है, चर्चा करने को मन नहीं है, अरे चर्चा तो हो रही है अभी। सो कांग्रेस का दोहरा चरित्र इससे स्पष्ट हो रही सर। और कदम हमने उठाया इन्फ्लेशन कंट्रोल करने के लिए, मसूर दाल का कस्टम्स ड्यूटी भी जो 30% तक था इंपोर्ट करने की, क्योंकि दलहन का
बहुत ही सपोर्ट हम दे रहे हैं, किसान हमारे देश में दलहन अच्छा उत्पादन करें इसलिए हाई ड्यूटी था 30%, मगर आज क्योंकि हमें दलहन भी चाहिए, मसूर दाल चाहिए, इसीलिए वो 30% से लेकर के आज जीरो में आ गया है। मसूर दाल इंपोर्ट कर सकते हैं, सस्ते में मिलेगा। फिर आप सीनियर नो माननीय मंत्री जी, ठीक है सर, नो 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 ऐसे बीच में नहीं, आप माननीय मंत्री आप सर सर, सो दैट इज व्हाई सर, नहीं नहीं ठीक है ठीक, नो आई फुली रिकॉग्नाइज, आई अंडरस्टैंड योर क्वेश्चन, ऑल राइट सर, आज का इस परिस्थिति में क्योंकि इन्फ्लेशन को कम करना है, तुरंत करना है, पिछले 2-3 साल से प्रधानमंत्री जी दलहन के लिए तिलहन के लिए बहुत ही सारे कोशिश कर रहे हैं, हर स्टेट में हर मंत्री के साथ बात करके इसको विस्तार करने के लिए, उत्पादन विस्तार करने के लिए, फिर भी क्योंकि आज हम प्राइस के विषय में चर्चा कर रहे हैं और तुरंत हमें जनता को सस्ते में पहुंचाना चाहिए, इसीलिए इंपोर्ट को अलग कर रहे हैं। इसका मतलब ये नहीं है हमारे किसान के खिलाफ हम जा रहे हैं, हमारे किसान को जितने भी प्रोत्साहन देना है, जितने भी बोनस वगैरह देना है दलहन और तिलहन के लिए, वो जरूर करेंगे सर। सिमिलरली कस्टम्स ड्यूटी ऑन स्टील वॉज रेशनलाइज सिग्निफिकेंटली, आई नो पिनाकी जी रेस्ट एन इश्यू, आई विल एड्रेस दैट। फर्दर कस्टम्स ड्यूटी वॉज ऑल्सो एग्जेम्प्टेड, वॉज एग्जेम्प्टेड ऑन आयरन एंड स्टील स्क्रैप, वाइल कस्टम्स ड्यूटी वॉज ऑल्सो रेशनलाइज ऑन कॉपर स्क्रैप। ये क्यों इंपॉर्टेंट है? एमएसएमई का रॉ मटेरियल में उनको प्राइसेस हाई जाने में उनको उनके बिजनेस करने में बहुत ही दिक्कत था, उनका रिप्रेजेंटेशन बहुत मिला, इसीलिए उनके रॉ मटेरियल सस्ते में मिलने के लिए कस्टम्स ड्यूटी इन सभी प्रोडक्ट्स के ऊपर हटाया गया। फिर कस्टम्स ड्यूटी हैज ऑल्सो बीन एग्जेम्प्टेड ऑन कोल, मेट कोक, कोकिंग कोल एंड फेरो निकल, ये सब भी स्टील इंडस्ट्री को भी चाहिए, एमएसएमई इंडस्ट्रीज को भी चाहिए, उनको उनके सुविधा के लिए उन विषयों में भी कस्टम्स ड्यूटी ने कम करवाया, हमने कस्टम्स ड्यूटी को कम करवाया। फिर स्टील प्राइसेस डोमेस्टिक मार्केट में अभी गिरावट है क्योंकि ऑलमोस्ट 10% आई थिंक ऑलमोस्ट 1/10 उसमें कमी हुआ है, क्योंकि वी हैव रिड्यूस द रेट्स ऑफ द ड्यूटीज एंड इम्पोस्ट एक्सपोर्ट ड्यूटी, प्राइसेस ऑफ डोमेस्टिक बेंचमार्क हॉट रोल्ड कॉइल स्टील एट द ट्रेडर्स एंड हैव स्लिप्ड बाय अबाउट 8% और अबाउट 5,500 पर टन सिंस मे 18। सो टॉप स्टील मेकर्स हैव ऑल्सो कोटेड प्राइसेस फॉर जून दैट आर लोअर बाय 4,500 और 5,500 अ टन। इसका सरासर बेनिफिट एमएसएमई को मिलेगा, जिससे उनका कारोबार में अच्छा चलने में इकोनॉमी भी उसका बेनिफिट उठा सकेंगे। इन टेक्सटाइल्स सर, कस्टम्स ड्यूटी ऑन की रॉ प्रोडक्ट्स लाइक नाइलॉन चिप्स, नाइलॉन यार्न एंड कैप्रोलैक्टम हैव ऑल बीन रैशनलाइज्ड, एंटी डंपिंग ड्यूटी वॉज रिवोक्ड ऑन की रॉ मटेरियल्स लाइक विस्कोस फाइबर, PTA and other fibers and yarn, so that raw material for textile industry will also be available. Customs duty on raw cotton has also been fully exempted. Raw cotton ka bahut hi demand aur aajkal textile industry mein uske bare mein bahut charcha hai, usme bhi aise karke main bahut sare aur bhi udaharan de sakti hu jisse inflation control ke liye और सस्ते में रॉ मटेरियल हमारे लोग को मिलने के लिए बहुत सारे कदम हमने उठाया। 38 lakh tons ऑफ मेट्रिक टन्स ऑफ फ्री फूड ग्रेन्स वे प्रोवाइडेड फॉर एवरी मंथ फॉर 8 मंथ्स
टू 75.8 करोड़ बेनिफिशरी हम सबको मालूम है. दिस ईयर टू वो सितंबर 22 तक हमने अनाउंस कर दिया. सिर्फ एक विषय माननीय अधीर जी ने पूछा मगर निकल गए, सीपीआई के बारे में बात करो, डब्ल्यूपीआई के बारे में बात करो. सर 2012-13 में सीपीआई बेस्ड इन्फ्लेशन 10.505 था, 13-14 में 9.38 था परसेंटेज, 14-15 में 5.83, 15-16 में 4.91, ऐसे करके हमारे कार्यकाल में 6.16 2020-2021 में पहुंचा, मगर वो भी 10% से तुलने में कुछ भी नहीं है. 10% ही था 2012-13 में, ये याद रखना चाहिए सर. और एक और लिस्ट ऑफ गुड्स के बारे में मैं बोलना चाह रही हूँ. 2011-12, 12-13 में फूड आइटम्स का टोटल 12.34 था, फेरस अभी 1920 में 7.35. ऐसे करके हर लिस्ट में अभी जो रेट है सर, चाहे वो फूड ग्रुप हो, पान सुपारी टोबैको हो, फ्यूल एंड लाइट हो, हाउसिंग हो, क्लोथिंग हो, फुटवेयर हो, सभी विषयों में सीपीआई इंडेक्स का, इंडस्ट्रियल वर्कर्स का नंबर कम है. वो डबल डिजिट में, अभी हमें सिंगल डिजिट में है. सो ये सब याद दिलाने के लिए मैं बोल रही हूँ. और एक और विषय, क्योंकि विदेश से हमें बार बार कंपेयर कर रहे हैं हमारे सदस्यगण. मैं जब रघुराम राजन जी का बयान बोलते हुए बोले कि भारत देश का हालात श्रीलंका से बेटर है और बांग्लादेश से बेटर है, वो रघुराम राजन जी का बयान है. और बार बार, बहुत सारे बार लोग बोलते हैं, अरे बांग्लादेश को देखो, वो इतना हमसे ज़्यादा अच्छा चल रहे हैं और हम ऐसे रुक गए. मैं सिर्फ एक आध सच्चाई इस हाउस के सामने रखना चाहती हूँ सर. बांग्लादेश का आज IMF के सामने 4.5 बिलियन का लोन डिमांड कर रहे हैं, क्योंकि उनका बैलेंस ऑफ पेमेंट प्रॉब्लम है. सो बांग्लादेश को कंपेयर करने वाले ये भी याद रखें कि बांग्लादेश IMF के सामने 4.5 बिलियन मांग रहे हैं. ठीक है सर. माननीय सदस्य, आपको ज्यादा समस्या है क्या? बार बार अभी अब बार बार आप भी रहिए, आप सर. श्रीलंका ने जब जवाब मिल रही है सर, और उस जवाब से ये पता चल रही है कि भारत देश का हालात बहुत बेहतर है, अरे बांग्लादेश के साथ आप क्यों कंपेयर कर रहे हो? बांग्लादेश को कंपेयर करने वाले कितने नहीं है हमारे सामने, जो बोलते थे हमें कि बांग्लादेश को देखो, पीपीपी परचेसिंग पावर पैरिटी के इनकम, जीडीपी के पर कैपिटल जीडीपी कितना है देखो, बोलने वाले आज मेरे सामने दिख रहे हैं जी. उनके लिए मैं जवाब दे रही हूं. श्रीलंका 3.5 बिलियन IMF के सामने मांग रहे हैं. सर पाकिस्तान के बारे में IMF के उनके अपने ही प्रेस रिपोर्ट में से टोटली एक एक स्टेज पर एक एक अमाउंट कुल मिलाकर के 7 बिलियन मांग रही है पाकिस्तान IMF के सामने. भारत देश का हालात वो नहीं है, हमारे पास पूरे रिजर्व्स है, इसीलिए हमारा मैक्रो इकोनॉमिक फंडामेंटल्स परफेक्ट है. जो मैं दोबारा कोट करना चाहती हूँ, रघुराम राजन जी भी RBI को क्रेडिट करते हुए बोले, सर और ये भी है, ये सिर्फ इधर नहीं है, पार्लियामेंट में भी क्वेश्चंस में भी पूछा गया है कि माननीय सीधे बैठे, माननीय सदस्य आपको कह रहा हूं मैं कि आप सदन में कैसे बैठते हैं उसकी गरिमा बना के रखें.
पैर पे पैर ऊपर रख के नहीं रख बैठा जाता कभी। मैं नाम से नहीं बोल रहा ताकि अच्छा नहीं लगे लोगों को, इसलिए इशारे में समझ जाए सब। इशारे में समझो। सो बांग्लादेश से कंपेयर क्यों कर रही हो, श्रीलंका से कंपेयर क्यों कर रही हो? इसी विषय के ऊपर बहुत वरिष्ठ नेतागण ऑपोजिशन में, भारत भी श्रीलंका के जैसे उसी रास्ते पर चल रहे, बोला नहीं है? और आप जब मैं जवाब दे रही हूं सर, अरे आप श्रीलंका से क्यों कंपेयर कर रहे हो? सभी देश अच्छा रहना चाहिए सर, मैं किसी देश को बुराई नहीं मांग रही, श्रीलंका हो बांग्लादेश हो सभी देश अच्छा रहना चाहिए, मगर हमें टोक टोक करके बोला गया कि हमारे देश भी श्रीलंका जैसे। शर्म है ऐसे बात करने वाले नेतागण को, शर्म। सर ये भी बोला गया, व्हाट हैपेंड, I'll answer all of that. No. आपको मैंने अलाउ नहीं किया, आपके बेट की मंत्री जी, मैंने अलाउ तो नहीं किया उनको। सर मुझे तो सभी प्रश्न, मुझे दुख हो रही है सर, मुझे दुख हो रही है कि 5 घंटे चल सकते हैं विवाद और डिस्कशंस, मगर जवाब थोड़ा लंबा चौड़ा हो गए 1 घंटा, वो भी वरिष्ठ, कम ऑन प्रेमचंद्र जी, मैं जवाब दे रही हूं हर एक पॉइंट के लिए सर, लंबा हो रही है मैं क्या करूं, इतने सारे विषय उठाया उसका जवाब देना है कि नहीं देना है? ये भी बोला गया कि आप आज का हालात में और डिमोनेटाइजेशन से कंपेयर करते हुए अभी भी लिक्विडिटी ज्यादा है इकॉनमी में, आपने ये ऐसे कर दिया वैसे कर दिया। मैं बोलना चाह रही हूं सर, लॉकडाउन के समय और उसके बाद आत्मनिर्भर भारत के अनाउंसमेंट के समय मुझे बहुत सारे लोग सुझाव दिए कि प्रिंट करो करेंसी, प्रिंट करके सबको बांटो, जनता को न्याय करो, उनके हाथ में पैसा रखो, ये सब आया सर। हाँ मेरे मुझे वो सब बोल करके सर, ये सब बोल करके अभी लिक्विडिटी देखा कि कितना हो गए डिमोनेटाइजेशन से, अभी तक लिक्विडिटी इतना हो गए, आपने प्रिंट करा इसीलिए। सॉरी डेटा लीजिए, फैक्ट्स के अनुसार हाथ में रख के बात करिए सर, ये क्या है सर? सर 2018-19 में इंडिया में 22% था सर एज अ परसेंट ऑफ जीडीपी, ये मैं सेंट्रल बैंक का बैलेंस शीट के बारे में बात कर रही हूं जिससे समझ में आता है कितना प्रिंट है, प्रिंटेड है वगैरह, 22%। 1920 में 27%, 2020-21 में 29% और 21-22 में 26%। ये सेंट्रल बैंक हमारा रिजर्व बैंक का बैलेंस शीट के बारे में बात बात कर, यूएस का, यूएस से कंपेयर करिए, बांग्लादेश श्रीलंका क्या चीज है, यूएस से कंपेयर करिए, बोलने वाले को प्लीज ये गौर से सुने। आप तो मुझे सुना दे, उनको मत सुना। यूएस 2018-19 में उनके सेंट्रल बैंक में उनके बैलेंस शीट में एज अ परसेंटेज ऑफ जीडीपी उनके सेंट्रल बैंक का 2018-19 में 20%, 1920 में 19%, 2021 में 35% और 21-22 में 38%, जबकि हमारा 26%। और यूरो जोन 2018-19 में 39%, 1920 में 39%, 2021 में 42% और 21-22 में 67% सर। सो प्रिंट करेंसी करने वाले का नंबर ये देखिए, यही बैलेंस शीट है उनका सेंट्रल बैंक का, हमारा नहीं है। हम टारगेटेड अच्छे प्लान करके जिनके हाथ में जाना है मदद उनके हाथ तक पहुंचाया, इसीलिए बहुत ही जिम्मेदार तरीके से चल रही है इकॉनमी।
सर अभी सर मनीष तिवारी जी ने बहुत सारे विषय उठाया। 90% ऑफ इंडियन इंडस्ट्री जीएसटी के बारे में उन्होंने बोला। नो किसी को अलाउ नहीं किया माननीय मंत्री जी। मनीष तिवारी जी शायद अभी नहीं है इधर, मगर वो जीएसटी के बारे में बात करते हुए बोले जीएसटी तो एकदम फेलियर है। मगर मैं उसका जवाब देना चाह रही हूं सर। जीएसटी के ऊपर एक सर्वे एक कंपनी ने किया डिलॉइट्स का, वो बोले कि 90% ऑफ इंडियन इंडस्ट्री लीडर्स फील दैट जीएसटी हैज मेड डूइंग बिजनेस ईजियर बाय ब्रिंगिंग डाउन बैरियर्स अक्रॉस द कंट्री। और ये भी बोले जीएसटी रजीम हैज ऑल्सो positively affected the prices and cost of goods and services to end consumers and along with helping companies optimize their supply chains. So GST ke bare mein studies ke dwara jo information aa rahi hai wo aapke samne rakh rahe. Fir MSME ke bare mein bhi bahut hi unka concern tha, usme bhi माननीय मंत्री जी जीएसटी एमएसएमई के ऊपर मैंने बोल दिया कि क्या क्या तरीके से उनको रॉ मटेरियल सस्ते करने के लिए कोशिश कर रहे हैं। और ये भी मैं बोलना चाह रही हूँ पैंडमिक के समय इमरजेंसी क्रेडिट लिक्विडिटी गारंटी स्कीम उनको दिया दैट हैज सेव्ड। एंड ये एसबीआई का रिसर्च से आए हुए फैक्ट्स है। 13.5 लाख एमएसएमई वर्थ 1.8 लाख करोड़ have been saved from slipping to be NPAs. 13.5 lakh MSMEs ko 1.8 lakh crore rupiya pahunch karke unko survive karne ka chance diya gaya hai. This is equivalent to 14% of the outstanding MSME credit being saved from becoming NPA. Sir, so RBI डेटा भी एक है सर जो उनको उपयोगी होगा उनको जवाब देने के लिए। टोटल ये बात बार बार उठाया गया कि आपने पेट्रोल डीजल में बहुत कमा रहे हैं, सेस के द्वारा कमा रहे हैं, इतनी कमा दिया वो चला गया कहाँ मालूम नहीं हो रही है, स्टेट्स को कम हो रही है। मैं RBI का डेटा कोट करते हुए आप सबके सामने विषय रखना चाहती हूँ। RBI डेटा सेस total developmental expenditure incurred by Modi government between 2014 to 2022 is 90.9 lakh crore, far higher than is being alleged by some sections of the opposition. In contrast, 49.2 lakh crore was spent between 2004 and 2014. 2004 and 2014 के अंदर डेवलपमेंट एक्सपेंडिचर इतना था 49.2, वेयर इज 2014 to 2022 90.9 lakh crores हैव बीन स्पेंट ऑन डेवलपमेंट एक्सपेंडिचर। जरूर पैसा एक्साइज जो सेस और ड्यूटी कलेक्ट किया वो सब नीचे डेवलपमेंट एक्सपेंडिचर को जाता है। केंद्र सरकार के पास जमीन नहीं है, मगर जमीन केंद्र राज्य सरकार के पास है, उधर डेवलपमेंट एक्सपेंडिचर होता है, वो पैसा पूरे उधर ही जाता है आखिर। सो केंद्र सरकार ने कमा दिया, कमाया किसके जेब में गया? किसी का जेब में नहीं गया, हर राज्य में डेवलपमेंट में खर्च उठाया गया। सर ये फूड एंड फ्यूल के ऊपर ये ठीक है डेवलपमेंट रोड बना दिया, मगर गरीब को ध्यान रखा नहीं है, बिल्कुल रखा गया है, उसका भी मैं बोल रही हूं। एक्सपेंडिचर इनकर्ड बाय आर गवर्नमेंट इंक्लूड्स 24.85 लाख करोर स्पेंट ऑन फूड एंड फर्टिलाइजर एंड फ्यूल एंड 26.3 लाख करोर ऑन कैपिटल क्रिएशन। ओवर द 10 ईयर्स ऑफ UPA only 13.9 lakh crores was spent on subsidies. ये बार बार हमें बोलते हैं मनरेगा में ये कर दिया, उन कुछ और में ये कर दिया, गरीब के लिए कुछ नहीं किया।
आपके 10 साल में 13.9 लाख ही खर्च किया आपने करोड़, हमने 24.85 लाख करोड़ ऑन फूड फ्यूल एंड फर्टिलाइजर किया और 26.3 लाख ऑन कैपिटल क्रिएशन किया है। सर एक्सट्रीम पॉवर्टी, ये विषय बहुत ही इंपॉर्टेंट है। एक्सट्रीम पॉवर्टी में लोग पैंडेमिक के समय चला गया, आपने ध्यान रखा नहीं है, नहीं वो भी सच नहीं है। यूएनडीपी के रिपोर्ट आया है सर, जिसमें वो स्पष्ट बोल रहे हैं कि वाइल्ड सोरिंग फूड एंड एनर्जी प्राइसेस कैन पुश अप टू 71 मिलियन पीपल अराउंड द वर्ल्ड इनटू पॉवर्टी। द यूएनडीपी रिपोर्ट सेड दैट चांसेस ऑफ दोस इन इंडिया, पर्टिकुलरली दोस हु आर अर्निंग 1.9 डॉलर्स पर डे, स्लिपिंग इन टू पॉवर्टी ड्यू टू दिस अपटर्न वुड बी जीरो। भारत में गरीबी रेखा के नीचे जाने वाले लोग का संख्या जीरो होगा, ये यूएनडीपी का रिपोर्ट है। और उसमें यह भी बोला है ए रीसेंट कंपैरेटिव असेसमेंट ऑफ प्राइस एंड इनकम सपोर्ट मेजर्स, वो बोल रहे हैं कि असेसमेंट ऑफ प्राइस एंड इनकम सपोर्ट मेजर्स शो दैट targeted transfers not only help poorer households cope with price spikes but also have significantly lowered the impact on carbon emissions. So ye targeted hamare subsidy dene wale us scheme ko sarahana karte hue UNDP report bol rahi hai garibi rekha ke niche 0% log in bharat mein jayenge, ye risk hame nahi hai। सर फर्दर आईएमएफ का भी है मगर उसमें नहीं जा रही हूं। स्पेसिफिकली ऑन जीएसटी आइटम बाय आइटम बहुत सारे कमेंट्स आया, उसका मैं जवाब देना चाहती हूं। जीएसटी ऑन पेन, पहले विषय सर जीएसटी ऑन पेंसिल, हमारे माननीय सदस्य खनिमुरी जी, एक यूपी से एक लड़की ने प्रधानमंत्री जी को चिट्ठी लिखा पेंसिल का दर के ऊपर। मैं फर्स्ट ऑफ ऑल आई वांट टू से सर, पेंसिल के ऊपर कोई चेंज नहीं किया गया। ओके सर, बच्ची ने लिखा है ठीक है, मगर बच्ची ने किसको लिखा है सर, माननीय प्रधानमंत्री जी को, क्योंकि उनको भरोसा है उन तक लेटर पहुंचेगा, वो सुनेंगे और उनको जो करना है वो करने के लिए वो तैयार रहेंगे। किसी और को तो वो लिखने के लिए वो बच्ची का मन में नहीं आया, वो भी हम ध्यान में रखना चाहिए। और ये बात मैं बोलना चाहिए हूँ जरूर, हाँ सॉरी नो सर, मैं जरूर इसका जवाब तमिल में भी दूंगी, क्योंकि हाँ लगा लीजिए, क्योंकि सर बहुत ही पैशनेटली खनिमुरी जी बहुत विषय उठाया। बाकी वो जीएसटी पेन के ऊपर, पेंसिल शार्पनर के ऊपर, हॉस्पिटल बेड के ऊपर, मैं आती हूँ। हाँ, क्रिमेटेरियम के ऊपर भी आती हूँ सर। नवंबर मूणाम तेदी 2021 पेट्रोल मीद இருக்கக்கூடிய வரிய 5 ரூபாய் குறைச்சார் மோடி ஐயா, டீசல் மீத இருக்கக்கூடிய வரிய 10 ரூபாய் குறைச்சார். அதே மாதிரி மே 2022 மத்திய அரசு திரும்பவும் பெட்ரோல் மேலே இருக்கக்கூடிய வரி 9.50 ரூபாய் குறைச்சாங்க, டீசல் மேலே 7 ரூபாய் குறைச்சாங்க. அதே நாள் எல்பிஜி உஜ்வலா கஸ்டமர்ஸ்க்கு
200 ரூபா மானியம் கொடுக்கறதாவும் அனௌன்ஸ் பண்ணாங்க. சிர்ஃப் ஏக் ஹமாரே தமிழ், ஐ டோன் நோ இஃப் யூ கெட்டிங் த ட்ரான்ஸ்லேஷன், போகிறார் ஜி. மகர் சார், தமிழ்நாட்டில் தேர்தலுக்கு முன்னாடி டிஎம்கே அரசு அரசமைக்கிறதுக்கு முன்னாடி அவங்களுடைய தேர்தல் மேனிஃபெஸ்டோவில் 5 ரூபா பெட்ரோலில் நாங்கள் குறைப்போம், எலெக்ஷனில் ஜெயிச்சு அரசமைச்சா 5 ரூபா குறைப்போம் அப்படின்னு சொன்னாங்க. அதே மாதிரி டீசலில் 4 ரூபா குறைப்போம் அப்படின்னு சொன்னாங்க. ஆ, அதை தவிர சார், ஐ எம் கண்டினியூங் சார். ஸ்டேட் கவர்மெண்ட்டு அதே மாதிரி சார், ஐ எம் நாட் அலவ் டு டாக், ஐ டோன்ட் வாண்ட் இன்டரப்ஷன். ஸ்டேட் கவர்மெண்ட்டு அதே மாதிரி 100 ரூபா எல்பிஜி சிலிண்டருக்கு சப்சிடி மானியம் கொடுக்குறோம் அப்படின்னு கூட சொன்னாங்க. சார் கொஞ்சம் ஸோ 100 ரூபா மானியம் கொடுக்கறதாகவும் வாக்குறுதி கொடுத்தாங்க. அதே சமயம் சார், இது ரெண்டும் நடந்துருச்சு சார், ஐ கான்ட் ஷவுட் சார், ஐ அம் வெரி வீக் சார். ஏ, திஸ் இஸ் அவுட்ரேஜஸ் சார். அவங்க பேசும்போது நான் கேட்கணும், அவங்க பேசுற ஒவ்வொன்றையும் நான் கேட்கணும், ஆனா பதில் கொடுக்க வந்த போது தடுத்து நிறுத்துறது நல்ல அரசியல் இல்ல, தடுத்து நிறுத்துறது நல்ல அரசியல் இல்ல. நான் கொடுக்கற பதில கேட்டுதான் ஆகணும். நீங்க சொன்னதெல்லாம் நான் கேட்டுட்டு தான் இருந்தேன் இப்ப வரைக்கும். माननीय मंत्री जी, आपकी बात ही रिकॉर्ड में जा रही, उनकी बात रिकॉर्ड में नहीं जा रही. दिस इज पर्पसली ट्राइंग टू डिस्टर्ब मी बिकॉज आई एम टेलिंग द ट्रूथ. इफ दे हैव ऑब्जेक्शन दे शुड स्पीक आफ्टरवर्ड्स. Thank you. இன்னும் கேட்டு போங்க. Thank you. Sir, yeah, what is this, sir? ये क्या है सर? सर, क्योंकि तमिल में इतना स्पष्ट बोले कि हमारे सरकार बच्चे के पेंसिल के ऊपर, दूध के ऊपर, मैं जरूर इसको भी तमिल में कहना चाह रही हूँ सर, चाहे वो इधर नहीं है, बाहर जाके सुन लें. वो गलत बोलने वाले विषय, उनके मैनिफेस्टो में जो प्रॉमिस किया उन्होंने वो नहीं किया, ऊपर से हमसे पूछ रहे. और ये भी एक दुख की विषय मैं बोलना चाह रही हूं, जब पत्रकार लोग जाकर के उनसे पूछे, आपके मैनिफेस्टो में आपने बोला, आप क्या कम नहीं किया, क्यों नहीं किया, केंद्र सरकार 2 बार ये कर चुके हैं, आप क्यों नहीं किया, उस समय எங்க மத்திய அரசு குறைச்சிட்டாங்க வரிய, நீங்க ஏன் குறைக்கல, ஒரு தரம் இல்ல 2 முறை குறைச்சிட்டாங்க, நீங்க ஏன் குறைக்கலன்னு கேட்டதுக்கு அவங்க அமைச்சர் சொல்றாங்க,
பதில் நாங்கள் ஏதாவது டேட்டை சொன்னோமா? நாங்கள் சொன்னோம் அவ்வளோதான். கியா ஹம்னே குச் டேட் தியா ஹே கியா? வி செட் இட், தட்ஸ் ஆல். தாரிக் நான் போலா நான் ஜப் கட் கரேங்கே. அரே மேனிஃபெஸ்டோ மே போலா கேந்திர சர்க்கார் தோ பார் காட்டா ஆப்னே கம் நை கர் ரயோ ஆர் ஜப் ஆப் பூச் ரே மீடியா ஆப் ஜவாப் ஏ தே ரே கி ஹம்னே டேட் தோடி நான் தியே கரேங்கே. ஏ ஜவாப் ஹே சார். ஆர் ஓ லோக் போல் ரே முஜே அரோகண்ட். ஐ டோன்ட் மைண்ட் இஃப் யூ வாண்ட் டு கால் மீ அரோகண்ட், மகர் ஜவாப் ஜனதா கே லியே ஜோ ஆஜ் मैं बोलने वाली थी क्रोकोडाइल टीयर्स, मगर शायद वो ऑब्जेक्शनेबल लिस्ट में पार्लियामेंट्री अनपार्लियामेंट्री में निकाला गया, मगर वो ही हो रही है. मुदले कन्नीर वडिच कदे इदु मध्य अरसु कोरेपांग आना ना कोरेक माटे डेट सोने ना. ओके सर. और दूसरा सर ये भी वो लोग बोले और वो भी उनके हाउस में भी बोले कि डीजल का तो हम करने के लिए बोले मगर हम कर नहीं सक रहे हैं क्योंकि हमारे पास कितने लोग डीजल उपयोग कर रहे हैं नंबर नहीं है. इसीलिए हम जो वायदा दिया कम करने के लिए वो कर नहीं पा रहे हैं इसीलिए कि हमारे पास नंबर नहीं है. सो आखिर कुछ भी कटौती नहीं हुई केंद्र सरकार के द्वारा. दो बार कटौती होने के बाद भी वो कम नहीं किए और आज खड़े होकर के हमसे बार बार पूछ रहे कि पेट्रोल डीजल एलपीजी को भी सब्सिडी देने के लिए बोले कि हम नहीं देंगे. सो मध्य अरसु मेल कुट्रचाट्टु वेक्कुरदुक्कु मुन्नाडि नींग उंग वाक्कुरुदियै एन निरवेट्रलेन्रदै एडुत्तु सोल्लणुम. रेंडु मुरै नांग कोरच्च परवु कूड नींग कोरैक्कल. और इवन वर्स ஆஜ் பால் வில குறைஞ்சு ஜாஸ்தி பண்ணிட்டீங்க. தூத்க்கு ஊப்பர் அப்படின் டால் தியா ஜிஎஸ்டி கேனே வாலே தமிழ் பால் டிஎம்கே கே நேதாகன் கோ மே பூச் ரஹி ஹூம். மான் லீஜியே ஹம்னே கிளியர்லி போலே பிராண்டட் தூத்க்கு ஊப்பர் லகேகா, லூஸ் மே தூத் கரீதோ குச் ஜிஎஸ்டி நீ ஹே. ஆர் கேந்திர சர்க்கார் கோ இத்தனா டிப்பணி கர்னே வாலே டிஎம்கே சர்க்கார் क्या किया है सर? वो ब्रांडेड आइटम्स के ऊपर मैं बोल रही हूं. लूज के ऊपर तो कुछ नहीं कर सकते, उसके ऊपर टैक्स नहीं है. ये लीजिए, मान लीजिए एक केजी का दही खरीदना है. डीएमको को बता रहा है तो उनकी भाषा में बता. हाँ. मध्य अर्स मेले इवड़ कोमा जीएसटी पोटिटिंग एंड सोल्डर डीएमके பிராண்டட் ஐட்டம்ஸ்க்கு மேலே தான் டாக்ஸ் போட்டிருக்காங்க ஜிஎஸ்டி கவுன்சில். அது மத்திய அரசு போடல, மோடி ஐயா போடல, ஜிஎஸ்டி கவுன்சில் உங்கள் மந்திரியும் உட்காந்துருக்கக்கூடிய ஜிஎஸ்டி கவுன்சிலில் தான் நிர்ணயாச்சு. அதில் 5% தான் பிராண்டட் ஐட்டம்ஸ்க்கு மேலே வரி போடணும். இன்னைக்கு பப்ளிக்காக நியூஸ் பேப்பரில் வந்திருக்க ஐட்டம் உங்களுக்கு முன்னாடி வைக்கிறேன். 1 kg தயிர் வாங்கினா 100 ரூபா பழைய ரேட்டு, அதுக்கு மேலே 5% டாக்ஸ் போட்ட பிறகு அது 105 ரூபா ஆகணும். ஆனால் நீங்கள் என்ன விலைக்கு விற்கிறீங்க? 120. 5% ஜிஎஸ்டி கவுன்சில் போட சொல்லிச்சு, ஆனால் நீங்கள் எவ்வளோ போடுறீங்க? 1. 2, லஸ்ஸி அதாவது இனிப்பாக இருக்கக்கூடிய மோர் 27 ரூபாய்க்கு விற்க வேண்டியது பழைய ரேட்டு. 5% ஜிஎஸ்டி டாக்ஸ் போட்ட பிறகு பிராண்டட் ஐட்டம் போட்ட பிறகு அது 28 ரூபா 35 காசாக இருக்கணும், ஆனால் நீங்கள் 30 ரூபாய்க்கு விற்கிறீங்க. ஜிஎஸ்டி மேலே பழி போட்டுட்டு நீங்கள் ஹையர் ரேட்டை போடுறீங்க, மக்களுக்கு பாரம் சுமத்துறீங்க. அதே மாதிரி பட்டர் மில்க் மோர் 10 ரூபாய்க்கு விற்க வேண்டியது மோர், அது மேலே 5% டாக்ஸ் போட்டால் அது 10 ரூபா 50 காசு ஆகணும். 12 ரூபாய்க்கு இன்னைக்கு விற்கிறீங்க இன்னைக்கு, அது எப்படி நியாயம்? ஜிஎஸ்டி கவுன்சில் மேல போட்டுக்கிட்டு நீங்க அதிக விலைக்கு விற்கிறீங்க பழி ஜிஎஸ்டி மேல. ஆனா ஜிஎஸ்டினா மத்திய அரசுன்னு சொல்றீங்க, மத்திய அரசு இல்ல உங்க அமைச்சரும் தான் உட்கார்ந்திருந்தாரு அதே ஜிஎஸ்டி கவுன்சில்ல. ஏகமானதாக எல்லாரும் சேர்ந்து யுனானிமஸா எடுத்த டிசிஷன். இதுல புதுசா ஏழைகளுக்கு கஷ்டம் கொடுக்கறதுக்கு ஒண்ணுமே பண்ணல சார். சோ
ஒவ்வொரு ஐட்டம்லையும் ஜிஎஸ்டி கவுன்சில் 5% போடுங்க பிராண்டட் ஐட்டம்ஸ்க்கு மேலேனா நீங்கள் 5%க்கு மேலே போட்டுட்டு ஜிஎஸ்டி கவுன்சில் மேலே பழி சொல்கிறீங்க இது தப்பு சார் நவ் ஐ கம் டு த ஜென்ரல் இஷ்யூஸ் ஆஃப் ஜிஎஸ்டி ஐ வாண்ட் டு டெல் யூ த ரீசன்ட் டிசிஷன் டேக்கன் இன் த ஜிஎஸ்டி கவுன்சில் ஆன் மில்க் ஆர் எனி அதர் ஐட்டம் have all been discussed by the GST Council in full detail. I just want to highlight the fact that any GST Council decision is a decision of the GST Council in which all the ministers are present. 2/3 unka voting hota hai, 1/3 central government ka. Voting nahi hua, consensus mein decision hua. Main sirf ye baat rakhna cha rahi hoon ki इसको एंटी हाँ राज्य मंत्री राज्य वित्त मंत्री गण बैठते हैं सो इसको एंटी पुअर बोलने वाले एक मिनट में आई वॉन्ट टू एक्सप्लेन दैट लेवी इज ओनली ऑन प्री पैकेज आइटम्स लेबल्ड गुड्स एंड नॉट ऑन लूसली सोल्ड आइटम्स सो पुअर पीपल के ऊपर कुछ इसका असर नहीं है सिमिलरली 25 केजी इस पैकेट के ऊपर भी हम टैक्स नहीं लगा रहे हैं क्योंकि होलसेल व्यापारी से व्यापारी ले आकर के बिना टैक्स उनके किराना शॉप में रखे छोटे छोटे क्वांटिटीज में गरीब के लिए बिकने वाले कारण के लिए वो जब 25 केजी लेते हैं उसके ऊपर भी टैक्स नहीं है होलसेलर को वो उधर से ले आकर के उनके दुकान में रखेंगे इसीलिए 25 केजी का पैकेट के ऊपर भी लूस में बिकने के लिए उनके ऊपर भी टैक्स नहीं है इसीलिए मैं ये बात ज़रूर कहना चाह रही हूँ लूस में दूध हो चावल हो पफ्ड राइस हो बार्ली हो ये सब के ऊपर टैक्स बिल्कुल नहीं है गरीब को ध्यान में रखते हुए जीएसटी काउंसिल में इसको इसके ऊपर टैक्स नहीं लगाया सिर्फ पहले से पैक होकर के उसमें कुछ ब्रांड का नाम रजिस्टर्ड ब्रांड है इनके ऊपर ही टैक्स है आप एक बोरी में ले आओ बिको इसके ऊपर कुछ टैक्स नहीं है ये याद रखना चाहिए देर इज नो डिस्क्रिपेंसी एंड एवरी मिनिस्टर हैज सैट थ्रू इट आई वॉन्ट टू हाईलाइट सर आई वॉन्ट टू टेल यू सर इस डिसीशन में हम कैसे पहुंचा इसमें तीन लेवल पर डिस्कशन हुआ फिटमेंट कमिटी में अधिकारीगण बैठते हैं उसमें राजस्थान से भी अधिकारी है वेस्ट बंगाल से भी अधिकारी है तमिलनाडु से है बिहार से है उत्तर प्रदेश से है कर्नाटका से महाराष्ट्र से हरियाणा से गुजरात से ये सब अधिकारीगण बैठते हैं उसके बाद ये लोग के इंफॉर्मेशन ग्रुप ऑफ मिनिस्टर्स के पास आती हैं ग्रुप ऑफ मिनिस्टर्स में वेस्ट बंगाल राजस्थान केरला उत्तर प्रदेश गोवा बिहार मिनिस्टर्स बैठते हैं वो इन सभी विषयों के ऊपर चर्चा करते हैं फिर इसको ले आते हैं काउंसिल में इससे इसमें जीएसटी काउंसिल में ग्रुप ऑफ मिनिस्टर्स दोबारा इसके ऊपर भी है उसमें पंजाब छत्तीसगढ़ राजस्थान तमिलनाडु वेस्ट बंगाल आंध्र प्रदेश तेलंगाना केरला ये सब भी भागीदारी है इतने लेयर के चर्चा के बाद ग्रुप ऑफ मिनिस्टर्स के बाद दूसरा ग्रुप ऑफ मिनिस्टर्स के बाद निर्णय जब लेते हैं इन सभी मंत्रीगण साथ बैठ करके एक भी आवाज ना नहीं बोले सब माना कि ये करेक्शन करना चाहिए ठीक है सर सो टोटली एक भी डिफरेंस ऑफ ओपिनियन नहीं था सुप्रिया जी इधर नहीं है अभी वो बोले दूध का दूध होना चाहिए पानी का पानी बोलो कौन इनकार किया कौन क्या कहा कोई कुछ नहीं के हर लेवल में हम भर करके आया इससे लीकेज कम करने के लिए हमने निर्णय किया मगर लीकेज कम करने के बहाने में
गरीब के ऊपर कुछ भी बोझ नहीं डाला, उनका पहले जैसे ही मिलेगा सिर्फ ब्रांडेड आइटम्स के ऊपर ही हमने टैक्स डाले। सर, ये क्रिमेटोरियम के ऊपर, स्मशान घाट के ऊपर बात बोलते हैं और व्यंग से ये भी बोलते हैं कि अगले शव के ऊपर डालोगे क्या टैक्स। मुझे दुख लगता है ऐसे बयानबाजी करने वाले के ऊपर। उनके मंत्रीगण भी इधर बैठे हुए हैं जीएसटी काउंसिल में, कोई मैं सिर्फ बैठ करके निर्णय नहीं करती, और जीएसटी काउंसिल में जो निर्णय होता है वो केंद्र सरकार के निर्णय है, निर्णय नहीं है, जीएसटी काउंसिल के निर्णय है। और जब बात क्रिटिसिज्म करने के लिए चाहिए वो लगा लो केंद्र सरकार और मोदी जी के ऊपर, जीएसटी में ऐसे कर दिया, जीएसटी में ऐसे कर दिया। जीएसटी काउंसिल में सभी प्रांतों का, राज्यों का मंत्रीगण बैठते हैं, सब इकट्ठा बैठ करके निर्णय लेते हैं, वो उनका निर्णय भी है, वो भी जा करके उनके स्टेट में बोलना है मैं भी बैठा उसमें, मैं भी सहमत भरा इसमें, वो क्यों नहीं बोलते हैं? अंदर एक सहमत भरा दो और बाहर जाकर के केंद्र सरकार के ऊपर डाल दो, ये गलत है। अंदर तो तीन लेवल में आपने हां भरवाया, आज आकर के ये बात ऐसे पलट रही हो जैसे कि मोदी जी ने निर्णय लिया। जीएसटी काउंसिल में आप सब बैठे हैं जी, इसीलिए ये गलत फहमियां दो विषय में जरूर समझती हूं मैं दूर करने का। क्रिमेटोरियम के ऊपर सर, देयर इज नो जीएसटी ऑन क्रिमेटोरियम, फ्यूनरल, बरियल और ऑन मॉर्चरी सर्विसेस। ये कोई इन आइटम्स के ऊपर, क्रिमेटोरियम, फ्यूनरल, बरियल, मॉर्चरी सर्विस के ऊपर जीएसटी नहीं है, फिर भी वो डोल मोल करके वो डालेंगे और अगले शव के ऊपर भी डालोगे। अरे थोड़ा मन ऐसे बात करने में कैसे चलता है? दे आर फुल्ली एग्जेम्प्ट फ्रॉम जीएसटी, ठीक है सर, मगर अरे भैया आप ठहरो ना, आपकी इतना क्या जल्दबाजी है? जीएसटी क्रिमेटोरियम के संबंध में ये बात रखना चाह रही हूं, कंस्ट्रक्शन दैट मे बी कैरिड आउट फॉर अ क्रिमेटोरियम, एक नया क्रिमेटोरियम बनाना चाहती हो, इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट ले आ रही हो, स्टैंडर्ड रेट उनके ऊपर बनाने वाले आइटम्स जो आता है उसके ऊपर लगाते हैं, क्योंकि वैसे भी उनका रॉ मटेरियल के ऊपर टैक्स भरकर ही आप ले आ रहे हो। अगर इसमें टैक्स नहीं लगाते हैं तो बनाने वाले को नुकसान होगा, वो टैक्स क्रेडिट ले नहीं सकते हैं। इसीलिए क्रिमेटोरियम के लिए जब इक्विपमेंट्स बना ले आते हो उसके ऊपर टैक्स, क्योंकि वो बनाने वाले ऑलरेडी टैक्स पे कर चुके हैं, नहीं तो आपको नुकसान में आ जाएगा। सो ये समझना चाहिए, इसमें थोड़ा पलटवार करके, गोलमोल करके बेरहम बात करना, शव के ऊपर डालोगे क्या? अरे आपके मंत्री भी बैठे हैं जी उधर। No. एक और विषय सर, एक और विषय, ये जरूर है, ये बोलते हैं कि चावल के ऊपर दूध के ऊपर, लस्सी के ऊपर क्या आप डाल रही हो टैक्स? नहीं डाला टैक्स, लूस में खरीदो उसमें टैक्स नहीं। ये जरूर सुनने लायक विषय है, आप सुनिए, क्या जीएसटी काउंसिल इस बार दूध के ऊपर, लस्सी के ऊपर, चावल के ऊपर, मुरमुरालू जो बोलते हैं पफ्ड राइस, उसके चिवड़ा के ऊपर अभी डाला है क्या? हम तो बोल रहे हैं ये लूस में खरीदो टैक्स नहीं है, प्री पैक्ड है, ब्रांडेड है तो टैक्स है। मगर जीएसटी आने से पहले क्या था हालात सर, एक बार मैं ध्यान दिलाना चाह रही हूँ। आइटम वाइज बोल रही हूँ, दाल के ऊपर, गेहूं के ऊपर, चावल के ऊपर, मैदा आटा के ऊपर, सूजी रवा के ऊपर, बेसन के ऊपर, पनीर के ऊपर, दही लस्सी के ऊपर, इसमें बहुत सारे मंत्रीगण सदस्यगण नहीं है, जीएसटी आने से पहले पंजाब में सर दाल के ऊपर 1.5 था,
टैक्स बैट, गेहूं के ऊपर परचेस टैक्स था जो 5.5% था, चावल के ऊपर 5.5%, मैदा के ऊपर 6.25%, सूजी रवा के ऊपर 6.25%, बेसन के ऊपर 1.5, पनीर के ऊपर 6.25, पंजाब प्री जीएसटी वैट। बात करते हैं अभी तमिलनाडु, पल्सेस के ऊपर 5%, आटा मैदा के ऊपर 5, सूजी रवा के ऊपर 5, बेसन के ऊपर 5, पनीर के ऊपर 5%। वेस्ट बंगाल में भी पनीर के ऊपर 5% था। ये महंगाई इसीलिए कम हो रही है, ये सब प्री जीएसटी वाले विषय है भाई, थोड़ा सुन लो सही। तेलंगाना के ऊपर, तेलंगाना के ऊपर पंसल्स के ऊपर 5%, गेहूं के ऊपर 5%, तेलंगाना, तेलंगाना में पल्सेस के ऊपर, दाल के ऊपर 5%। अब बीच में क्यों है भाई? माननीय सदस्य प्लीज आपस में बात न करें। सर तेलंगाना में दाल के ऊपर 5%, वीट गेहूं के ऊपर 5, चावल के ऊपर 5, आटा मैदा के ऊपर 5, सूजी रवा के ऊपर 5, बेसन के ऊपर 5, पनीर के ऊपर 5% वैट था। सो ये जरा ये सभी स्टेट्स सोच ले कि आज क्या हो रही है। सर आंध्र प्रदेश, आंध्र प्रदेश प्री जीएसटी वैट 5%, हर एक आइटम के ऊपर, दाल के, गेहूं के, चावल के, मैदा, आटा, सब के ऊपर। महाराष्ट्र पनीर के ऊपर 6%। सो हर राज्य, सर अपने महदूदी साहब, आपके आपके जे एन के में 14.5% था दही के ऊपर। सो झारखंड में ऐसे हर स्टेट में हुआ करता था जीएसटी। सब मुख्य रूप में हॉस्पिटल, नियमान्य सदस्य प्लीज, हॉस्पिटल बेड्स के ऊपर बहुत ही, मैंने आपको कई बार मौका दिया है, मैं अंतिम बार चेतावनी दे रहा हूं आपको, सदन व्यवस्था से चलता है, प्लीज। हॉस्पिटल बेड के ऊपर सर जीएसटी, आईसीयू के ऊपर डाल दिया, हॉस्पिटल बेड के ऊपर डाल दिया। मैं स्पष्ट करना चाह रही हूं सर, जीएसटी काउंसिल हॉस्पिटल रूम रेंट, मगर आईसीयू का नहीं, उसका 5% टैक्स, वो भी अगर 5,000 रुपया से ज्यादा रूम रेंट अगर आप दे रही हो, रूम रेंट 5,000 रुपया पर डे रूम रेंट देने वाले, वैसे रूम रेंट के ऊपर ही जीएसटी है, और इमरजेंसी सर्विसेज के ऊपर नहीं है, आईसीयू के ऊपर भी नहीं है। ये गलत फहमियां स्प्रेड ना करें सर। सर बहुत समय हो गए, फिर भी जीएसटी कॉम्पनसेशन के ऊपर भी एक विषय बोलना चाह रही हूं, समाप्त करूं क्या? जीएसटी नहीं चाहिए कॉम्पनसेशन? सर कॉम्पनसेशन सेस 2026 तक एक्सटेंडेड है, सभी सेस जो स्टेट्स को देना है वो मई 22 तक, मतलब 22 मई तक दे दिया। इस बार बजटरी प्रोविजन भी 1.2 लाख करोड़ का कॉम्पनसेशन का हमने कर रखे हैं, और 87,000 करोड़ उसमें से ऑलरेडी स्टेट्स को दे दिए।
14,000 crores इंटरेस्ट ऑन बैक टू बैक लोन जो हमने 2020 में लिया उसका इंटरेस्ट रेट के लिए हमने दे रहे हैं। सिर्फ एक महीने का जीएसटी कॉम्पनसेशन पेंडिंग है, वो जून का। वो अभी तक हमने इसीलिए नहीं क्लियर किया क्योंकि बहुत सारे स्टेट से उनके एजी से सर्टिफाई होकर के सर्टिफिकेट हमें पहुंचा नहीं है। जब पहुंचेगा तब हम क्लियर कर देंगे उसको भी। इसीलिए जीएसटी के ऊपर पर्टिकुलरली तमिलनाडु ने बोले कि इतने सारे बाकी है वो दे दो। தமிழ்நாடு ஜிஎஸ்டியில் கொடுக்க வேண்டியது ஜூன் மாதம் ஒரே ஒரு மாதத்துக்கு தான் நிலுவையில் இருக்குது, அதுவுமே 2493 கோடி தான். அதை விட ஜாஸ்தி எதுவுமே இல்லை. ஒரு தமிழ்நாட்டுக்கு மாத்திரம் இல்லை, எல்லா ஸ்டேட்ஸ்க்கும் அது பெண்டிங். ஓ ஜூன் கா காம்பன்சேஷன் சார், ஓ ஹம் ஜரூர் ஏஜி கா சர்டிஃபிகேட் ஆனேக்கே பாத் தே தேங்கே. மே பகுத் சாரே ஓர் விஷய ஏடிஎம் கே ஊப்பர் பி போலே லோக் कैश हमारे पैसा निकालने में आप टैक्स कर रही हो, बिल्कुल नहीं सर। आपके अपने बैंक के एटीएम में 5 बार महीने में निकालो और दूसरे बैंक के एटीएम से आप ही के अकाउंट निकालो, कुल मिलाकर के 5+5 टाइम आप निकालो एटीएम से, कुछ भी आपके ऊपर पाबंदी नहीं है। इसीलिए उसमें भी गलत फहमियाँ स्प्रेड ना करें। ऑयल बॉन्ड्स के विषय में ज़रूर कहना चाहिए क्योंकि पिनाकी जी ने ये बात बोले, अरे आप तो हमारे निशिकांत जी को करेक्ट करते हुए बोले नहीं नहीं आप गलत बोल रहे हो, मैं सच्चाई रिकॉर्ड में रखना चाह रही हूँ। इन प्रिंसिपल ऑयल बॉन्ड गलत था क्योंकि तब इम्प्रेशन लोगों को ये बोला गया कि हम आपका सब्सिडी दे रहे हैं इसीलिए आपके तेल का प्राइस कम होगा, मगर सब्सिडी नहीं दिया। वो ऑयल मार्केट कंपनी के ऊपर बोझ बना करके लोन के ऊपर, बॉन्ड के ऊपर, ऑयल मार्केटिंग कंपनीज के ऊपर डाल दिया। उस समय लगा कि वो पैसा ऑयल मार्केटिंग कंपनी उनको दे रहे हैं जो सरकार बजट के द्वारा देना था, मगर वो पैसा उनके सब्सिडी नहीं है, अभी मोदी जी भरपाई कर रहे हैं उसका। सो तब का सब्सिडी अब का मोदी जी का सब्सिडी बन रही है क्योंकि वो ऑयल मार्केटिंग कंपनी का बॉन्ड जो है उसको प्रिंसिपल और इंटरेस्ट हम पे कर रहे हैं, ना कि वो छोड़ कर के चले गए। और कितना है वो 2005 और 6 में ऑयल बॉन्ड कितने इश्यू किए, मतलब कितना खर्च उठाए, लोन उठाए, 17,262, 2006-07 में 24,121, 2007-08 में 20,000 फलना, 2008-09 में 75,000 फलना, 2009-10 में 10,000, कुल मिलाकर के 1,48,186 टोटल बर्डन ऑयल मार्केटिंग कंपनी के ऊपर। उसको रीपेमेंट कब से शुरू हो रही है, 2014 मोदी जी आने के बाद से शुरू हो रही है। और उसमें अमाउंट में बोल रही सर, अभी तक रीपेमेंट ऑफ ऑयल बॉन्ड्स प्रिंसिपल, सिर्फ प्रिंसिपल 3,500 crores 14-15 में। इस बीच में प्रिंसिपल नहीं दिया इसीलिए शायद पिनाकी जी का गलत फहमी है, कुछ नहीं दिया। अभी 2021-22 में 38,723 crore दे रहे हैं प्रिंसिपल, हम पे कर रहे हैं उसको। और 22-23 इस साल में कुछ प्रिंसिपल नहीं पे करना, इंटरेस्ट करेंगे। अगले साल 15,586 crore हम पे करना है। 24-25 में 39,000 हम पे करना है। 25-26 में 36,913 हम पे करना है। कुल मिलाकर के 92,200 crores मोदी सरकार दे रही है ऑयल बॉन्ड के लिए ऊपर। पिनाकी मिश्रा जी करेक्ट कर ले। और इसमें इंटरेस्ट का पेमेंट सर, ये तो हो गए प्रिंसिपल का। 2014-15 से 10,000, 10,255, 9,989 एक एक करके इस साल तक 79,958 सिर्फ इंटरेस्ट का पेमेंट उसमें गया। किसके माल है? उस समय बोले कि हम दे रहे हैं सब्सिडी, मोदी जी उसका पेमेंट कर रहे हैं। ऑयल बॉन्ड के वजह से हमारे ऊपर बर्डन नहीं है,
ये पैसा गरीब के लिए जाने के लिए हमारे हाथ में रहता नहीं तो ये प्रिंसिपली रॉन्ग। ऑयल बॉन्ड फ्यूचर के जेनरेशंस के ऊपर बर्डन लगा करके, मगर आप श्रेय लेकर के चले गए, हमने तो आपके ऑयल प्राइस के लिए सब्सिडी दिए। गलत है, इट वॉज टोटली गलत। सो आई वॉन्ट टू कम टू एन एंड सर, इसे ज्यादा टाइम नहीं लेते हुए, ये मैं जरूर कोशिश किए सब लोग का प्रश्न को जवाब देऊंगी। सिर्फ एक विषय बार बार हमारे ऊपर डालते हैं, इसीलिए मैं बात करती हूँ। मोदी सरकार अंबानी अदानी के लिए काम करता है, आप लोग यही करते हो। सिर्फ दो उदाहरण देना चाहती हूँ। सर आप राजस्थान से हैं, सोलर प्रोजेक्ट राजस्थान में इस साल जून 11 तारीख 2022 में, और इससे पहले दिसंबर 15 2021 में 21 में अशोक गहलोत जी, मैं नाम ले रही हूँ क्षमा कीजिए, सीएम साहब है राजस्थान का, गलत नहीं है, उनको डिसीशन उनके कैबिनेट के द्वारा ले करके 2397 हेक्टेयर्स गवर्नमेंट ने लैंड दिया है अदानी रिन्यूएबल एनर्जी होल्डिंग के लिए। राजस्थान सरकार ने, जो कि कांग्रेस के सरकार है, अदानी जी को लैंड सोलर पावर प्रोजेक्ट के लिए दे रहे हैं। हमें अदानी अंबानी ऐसे चक्कर में हम नहीं आ रहे, आप बुला बुला करके दे रही हूं अदानी जी को। और दूसरा, दिसंबर 15 2021 में 2021 में एक अदानी जी के रिन्यूएबल एनर्जी पार्क राजस्थान लिमिटेड के साथ एमओयू साइन भी हुआ, 1500 मेगावाट कैपेसिटी सोलर पार्क के लिए जॉइंट पार्टनरशिप है। ये सब क्यों बहुत ही महत्वपूर्ण है, दो विषय क्यों इतना इंपॉर्टेंट है, इसीलिए इंपॉर्टेंट है कि सिर्फ एक दिन पहले, ये एग्रीमेंट के एक दिन पहले, माननीय लोकसभा सांसद पूर्व कांग्रेस पार्टी के अध्यक्ष, अभी नहीं पूर्व अध्यक्ष, जयपुर में जाकर के उधर मोदी गवर्नमेंट अदानी और अंबानी को फेवर करता है ऐसे पब्लिक मीटिंग में कहकर निकल गए। अगले दिन गहलोत जी अग्री कर रहे हैं अंबानी साहब के साथ, अदानी साहब के साथ। सो उनके अपने ही चीफ मिनिस्टर अंबानी अदानी को फेवर करते हुए इतने काम कर रहे हैं, जो कि माननीय फॉर्मर प्रेसिडेंट कांग्रेस पार्टी उधर जाकर जयपुर में स्टेटमेंट दिए, उसको परवाह नहीं करते हुए अगले दिन अदानी के साथ दो अग्रीमेंट हुआ है। और कांग्रेस वाले बार बार इधर हमें टोकते हैं कि अंबानी अदानी सरकार, अरे भैया आप बुला कर दिए। ऐसे ही डीएमके जो कांग्रेस के अलायंस में है, பெரிய பெரிய அம்பானி அதானிக்கு தான் நீங்க எல்லாம் பண்றீங்க, அரே பையா உங்க நாட்டில் தமிழ்நாட்டில் 59 எம்ஓயு சைன் ஆயிருக்குது 35,000 கோடிக்கு டேட்டா சென்டர் செட்டப் பண்றீங்க அதானியோட சேர்ந்துக்கிட்டு, தமிழ்நாடு மே 59 எம்ஓயு சைன் கியா கயா ஹே ஜிஸ்மே 35,208 க்ரோர்ஸ் கா डेटा सेंटर सेटअप करने के लिए अदानी के साथ वो भी हाथ मिला रहे हैं भाई। सो तमिलनाडु कांग्रेस और डीएमके के सरकार है, उधर भी वो कर रहे हैं, मगर बार बार हमें बोलते हैं। दूसरा एक और तमिलनाडु में, दूसरा सेकंड फेज का डेटा सेंटर भी वो तमिलनाडु में अडानी ग्रुप ही कर रहे हैं सर। सो जब याद दिलाते हैं कांग्रेस वाले हमें अदानी अदानी करके, ये सब उदाहरण उनके सामने रखना चाहिए, भैया ये कौन है। सो सर मैं ज्यादा नहीं दूंगी, बहुत आप टाइम दिया मुझे। ये सिर्फ इलेक्ट्रिसिटी ड्यूज के ऊपर माननीय प्रधानमंत्री जी खुद बात बोले कि ये फ्रीबीज का कल्चर से हम निकलना चाहिए, स्टेट्स को पैसा नहीं दे रहे हैं, स्टेट्स को पैसा नहीं दे रहे बोलने वाले, कम से कम हमारे जनरेटिंग कंपनीज को, जेनकोस को, वैसे ही डिस्कॉम्स को, डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज को जो बकाया है वो क्लियर कर दें। वो लोग भी पावर जनरेट करके आपको कैसे देंगे, नहीं तो जनता को पावर चाहिए,
इलेक्ट्रिसिटी बिजली चाहिए, रोक सकेंगे क्या? क्योंकि आपके आपके बकाया तमिलनाडु 20,990 करोड़ जेनकोस को बाकी, तेलंगाना 7,388 करोड़ बाकी, राजस्थान 5,043 करोड़ बकाया, झारखंड 3,698 करोड़ जेनकोस के लिए, डिस्कॉम्स को आए तेलंगाना 11,935 करोड़, तमिलनाडु 3,677 करोड़, पंजाब 2,612 करोड़, राजस्थान 1,791 करोड़, केरला 1,278 करोड़। ये सब बकाया उनका है, स्टेट ये डिस्कॉम्स को जेनको को देना है। ऐसे सब्सिडी भी देते हैं रिसीव डिस्कॉम्स, वो सब्सिडी भी वापस नहीं दे रहे, वो रिसीवेबल के नाते डिस्कॉम्स के पास पंजाब से 9,000 करोड़, राजस्थान से 15,597 करोड़। ये सब बकाया कौन देंगे सर? छत्तीसगढ़ 2,699 करोड़। सो भारत के अर्थव्यवस्था के ऊपर अगर हम बात करते हैं, इन सभी दिक्कत के बावजूद भी, ग्लोबल दिक्कत, देश के अंदर दिक्कत, इन सभी दिक्कत के बावजूद भी हम फास्टेस्ट ग्रोइंग इकॉनमी। जीएसटी के बारे में बात करने वाले बार बार मैं हाथ जोड़ करके पूछती हूं, मांगती हूं और समझाने के लिए कोशिश कर रही हूं। जीएसटी काउंसिल कॉन्स्टिट्यूशनली गिवन बॉडी है जिसमें सभी स्टेट्स और केंद्र सरकार बैठते हैं, उसमें निर्णय मोदी जी नहीं करते, स्टेट्स का फिनांस मिनिस्टर सब बैठ करके करते हैं, उनके अपने पे राज्य में जाकर के वो सच्चाई बोलना चाहिए, नहीं बोलते, अंदर एक विषय बाहर दूसरे ना करना, ये भी मेरा विनम्र रिक्वेस्ट और बहुत धन्यवाद सर।